हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू आवर यूट्यूब चैनल कोहिनूर प्रेडिक्शंस। तो दोस्तों आज हम बात करने जा रहे हैं बीबीएल के 29वें मुकाबले के बारे में, जो कि ब्रिस्बेन हीट वर्सेस होबार्ट हरिकेन्स के बीच में खेला जाएगा। तो इस मैच से रिलेटेड आपको हर एक चीज़ क्लियर किया जाएगा वीडियो में। डिविजन टीम बताया जाएगा, प्लस अगर आप वीडियो को पूरा देखते हैं तो पॉइंटर पॉइंट बताया जाएगा, जो आपको काफ़ी हेल्प करेगा। प्लस इस मैच से रिलेटेड बहुत सारे टीम न्यूज़ आ रहे हैं, बहुत सारे ऐसे प्लेयर हैं जो नहीं खेल रहे हैं। तो क्या कुछ होगा प्लेइंग 11 सब मैं बताऊंगा, वीडियो को पूरा देखिएगा। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो ये मैच खेला जाएगा थर्सडे को जनवरी 9, यानी कल। टाइम होगा 1:40 स्टैंड टाइम से। दोपहर में मैच है। वेन्यू है द गाबा, ब्रिस्बेन में मैच खेला जाने वाला है। मेरा नंबर सेव कर सकते हैं 7428525767। यही मेरा व्हाट्सएप और कॉलिंग नंबर है दोस्तों, और मेरा टेलीग्राम चैनल है कोहिनूर प्रेडिक्शंस। दोस्तों इस नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। अगर आप लॉस में बहुत ज़्यादा हार गए हैं, बैटिंग करते हैं, सेशंस खेलते हैं, तो आप मुझे इस नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। आज भी जितने भी मैचेस दिए अभी तक सारे के सारे मैचेस पास है। 3 मैच पास है अभी तक। बीबीएल का 2 मैच और 1 मैच बीपीएल का। तो काम अच्छा चल रहा है। कांटेक्ट कर सकते हैं अगर आपको लॉस रिकवर करना होगा तो। पिच रिपोर्ट का बात करेंगे तो अभी तक 1 मैच खेला गया है इस ग्राउंड पे, जो कि पहला मैच खेला गया था। स्टार्टिंग का बीबीएल का पहला मैच था, ब्रिस्बेन वर्सेस थंडर का मैच था, वो खेला गया था। और उसके बाद अब मैच खेला जाने वाला। तो ये जो ग्राउंड है, यहाँ पे आपको काफ़ी ज़्यादा पेस देखने को मिलता है सरफेस से, प्लस बॉल काफ़ी इजीली बैट पे आता है। इवन बाउंस भी है यहाँ पे, अनइवन बाउंस नहीं है। तो मतलब यहाँ पे आप हाई स्कोरिंग मैच भी एक्सपेक्ट कर सकते हैं। बात करेंगे दोनों ही टीम की तरफ से, तो ब्रिस्बेन ने अभी तक 6 मुकाबले खेले, जहाँ पे 3 जीती है और 3 हारी है, जिसकी वजह से 5th पोजीशन पे है। वही होबार्ट हरिकेन्स का बात करें तो 6 मुकाबले खेली है, 3 जीती है, 3 हारी और 7th पोजीशन पे। मतलब दोनों ही टीम 6 पॉइंट्स पे है, और एक 5th पे है, एक 7th पे, मतलब 6th पोजीशन पे यहाँ पे पर्थ है। तो 3 ऐसी टीम है जिसका 6 ही पॉइंट है, और तीनों आगे पीछे नेट रन रेट से। वेदर रिपोर्ट बात करें तो 26 डिग्री का टेम्परेचर है, चांसेस ऑफ रेन है 3% और ह्यूमिडिटी लेवल 67% की। टीम न्यूज़ का बात करेंगे ब्रिस्बेन की तरफ से, तो जोए बर्न्स जो स्क्वाड में नहीं थे बहुत दिनों से, उनको इंटरनेशनल ड्यूटी से फ्री कर दिया गया है ऑस्ट्रेलिया की तरफ से, और वो स्क्वाड में ज्वाइन हो चुके हैं। और चांसेस ये भी है कि वो मैच भी कल का खेलेंगे जैक प्रेस्विच को रिप्लेस करते हुए। तो ये प्लेइंग 11 में आपको दिखने को मिल सकते हैं। बात करेंगे होबार्ट की तरफ से, तो टीआरसी से शॉट का लास्ट इंक्लूजन हुआ, बहुत देर से इंक्लूड किया गया उन्हें ओडीआई स्क्वाड में, जो कि इंडिया आ रही है ऑस्ट्रेलिया खेलने ओडीआई, जिसकी वजह से ये आगे का मैचेस नहीं खेलेंगे होबार्ट की तरफ से। तो बहुत बड़ा सेटबैक है होबार्ट के लिए, क्योंकि इनफॉर्म प्लेयर थे, लास्ट मैच में 100 भी मारा है। वही राइली मेरिडिथ का बात करेंगे तो इनको इंजरी हुई है और ये भी स्क्वाड में नहीं है। वही जेम्स फॉकनर जो 2 मैच पहले इंजर्ड हुए थे, उनको भी स्क्वाड में जगह नहीं मिला। तो ये बहुत सारे ऐसे की प्लेयर्स हैं होबार्ट की तरफ से जो इंजर्ड है। तो मैथ्यू वेड एक खुशखबरी के तौर पे आया है, कैप्टन का रोल भी निभाएंगे और स्क्वाड में डाला है, ये कल का मैच खेलेंगे भी। और डेविड मूडी को डाला गया एज ए रिप्लेसमेंट के तौर पे राइली मेरिडिथ के जगह, और ये भी हो सकता है कि कल का मैच खेल सकते हैं। पॉइंटर पॉइंट से बात करेंगे तो हेड टू हेड 15 मुकाबला है, जहाँ पे सिर्फ 5 मुकाबला जीती है ब्रिस्बेन और 10 मुकाबला होबार्ट जीती है। होबार्ट का थोड़ा सा पल्ला भारी देखने को मिल रहा है। रिसेंट फॉर्म का बात करेंगे लास्ट 5 मैचेस का, तो आप देख सकते हैं ब्रिस्बेन अच्छे फॉर्म में, लास्ट 2 मैचेस जीती है, उससे पहले लॉस है, फिर विन है, फिर लॉस है। मतलब 3 मुकाबले जीती है लास्ट 5 में से। वही होबार्ट का बात करेंगे तो विन है, लॉस है, लॉस है, विन है, लॉस है, मतलब 2 मुकाबले जीती है लास्ट 5 में से। तो यहाँ पे ब्रिस्बेन का पल्ला भारी देखने को मिल रहा है। बात करेंगे हेड टू हेड में द गब्बा में, तो इस ग्राउंड पे 7 मैचेस खेली है दोनों टीम, जहाँ पे होबार्ट 4 बार जीती और ब्रिस्बेन 3 बार। तो होबार्ट का पल्ला यहाँ पे भी भारी है, होम ग्राउंड पे भी डोमिनेट कर रही है होबार्ट। बात करेंगे हेड टू हेड में लास्ट 5 मैचेस में, रिसेंट 5 मैचेस जो इन दोनों के बीच में, तो कौन सा टीम डोमिनेट किया है वहाँ पे मैं बता, तो होबार्ट 4 जीती है और 1 ब्रिस्बेन जीती है। मतलब होबार्ट यहाँ पे भी पल्ला भारी दिख रहा है। बात करेंगे वेन्यू स्टेट का द गब्बा में, तो 34 मुकाबले में, जहाँ पे फर्स्ट मैच 16 जीती, सेकंड में 17 जीती, 1 मैच टाइड है, एवरेज फर्स्ट 170 का है, और हाईएस्ट टोटल ब्रिस्बेन हीट का 209 पे 3, और लोएस्ट टोटल भी ब्रिस्बेन हीट का ही है। तो यहाँ पे आपने बोल सकते हैं ये एक तरह से न्यूट्रल ग्राउंड है, क्योंकि कोई एडवांटेज नहीं है फर्स्ट मैच या सेकंड मैच टाइप का। प्लेयर का बात करेंगे ब्रिस्बेन की तरफ से, तो टॉम बेंटन, इन्होंने काफ़ी तेज खेला था लास्ट मैच में। मैक्स ब्रांड, क्रिस लिन, मैट रेंसो, जोए बर्न्स, जिमी पियर्सन, बेन कटिंग, मिचेल स्वेप्सन, जॉस लैलॉर्ड, बेन लाफलिंग और जहीर खान। होबार्ट की तरफ से बात करें तो मैथ्यू वेड, कैलेब जोएल, मिड मैकडोमर, डेविड मिलर, जॉस बेली, साइमन मिलेंको, थॉमस रॉजर्स, नेथन एलिस, कायस अहमद, क्लाइव रोज, स्कॉट बोलेंड। हो सकता है एलिस थोड़ा एक्सपेंसिव जा रहे हैं, तो इनकी जगह यहाँ पे डेविड मूडी को खिलाया जा सकता है। अब बात करेंगे की प्लेयर्स का ब्रिस्बेन की तरफ से, तो टॉम बेंटन पिछले मैच 56 रन मारा था सिर्फ 19 गेंदों में, काफी जबरदस्त फॉर्म दिखाया था, जिसकी वजह से टीम जीती भी। वही क्रिस लिन का बात कर लेते हैं तो 242 रन है इनका 6 मैचेस में, पिछले मैच में भी 30 से प्लस रन मारा है। रेंसो का बात करेंगे तो बहुत बैट एंड बॉल से कंट्रीब्यूट कर रहे हैं, अच्छा कंट्रीब्यूशन है इनका बैटिंग और बॉलिंग दोनों में, तो आप इनको भी वाइस कैप्टन चूज कर सकते हैं। बाकी ये दोनों भी बहुत अच्छे ऑप्शन है, वाइस कैप्टन कैप्टन बोथ के लिए। जहीर खान का बात करेंगे तो कंटिन्यूसली विकेट लेके दे रहे हैं ब्रिस्बेन के लिए, तो इनको आप जरूर बॉलिंग डिवाइड में पिक करिए। बात करेंगे होबार्ट की तरफ से, तो मैथ्यू वेड पिछले सीजन में ऑलमोस्ट हर मैचेस में इन्होंने और डीआरसी ने परफॉर्म किया था, 592 रन था, हालांकि डीआरसी से थोड़ा कम रन था।
BBL 2018 में, तो आप इनको कैप्टन या फिर वाइस कैप्टन में भी चूज कर सकते हैं। और अच्छा फॉर्म भी था अभी टेस्ट में खेलते हुए, तो ये अच्छे ऑप्शन है आपके पास। बात करेंगे मैकडर्मट का, तो ये भी अच्छे लुक लग रहे हैं कि स्कोर कर सकते हैं। पिछले मैचेस में लगातार छक्के उक्के मारा इन्होंने, तो ये भी एक अच्छे ऑप्शन आपके पास वाइस कैप्टन के लिए। कैलेब जोएल का बात करेंगे तो पिछले मैच में 25 रन मारा और कायस अहमद ने 8 विकेट ले रखा 6 मैचेस में, तो ये सारे की प्लेयर्स होंगे होबार्ट की तरफ से। इन्हीं प्लेयर्स को लेकर जो मैंने आपके लिए टीम डिजाइन की मैं आपको दिखा था, मैं विकेट कीपर ऑप्शन में मैथ्यू वेड, बेन मैकडर्मट और टॉम बेंटन के साथ जा रहा हूँ। और बैटिंग में बात करें तो क्रिस लिन और मैक्स ब्रायंट को पिक कर रहा हूँ अलॉन्ग विद कैलेब जोएल। ऑप्शंस का बात करें तो जॉर्ज बेली, डेविड मिलर, ये आपके पास अच्छे ऑप्शन है। जोई बर्न्स के साथ भी आप जा सकते हैं। ऑलराउंड में बात करें तो कटिंग और रेंसो को मैं पिक कर रहा हूँ। बाकी यहाँ पे साइमन मिलेंको के साथ जा सकते हैं आप। बेन लाफलिंग का बात करेंगे तो बॉलिंग डिपार्टमेंट में पिक कर रहा हूँ कायस अहमद और स्कॉट बोलैंड के साथ। यहाँ पे डेविड मूडी खेलते तो आप उनके साथ जा सकते हैं, नहीं तो यहाँ पे लैलॉर्ड के अच्छे ऑप्शन है, स्वेप्सन के साथ भी आप जा सकते हैं। कैप्टन वाइस कैप्टन की बात करें तो लिन को कैप्टन और वाइस कैप्टन में मैथ्यू वेड को बना रहा हूँ। बाकी टॉम बेंटन बहुत अच्छा ऑप्शन है वाइस कैप्टन के लिए। मैकडर्मट के साथ भी आप जा सकते हैं वाइस कैप्टन में। हाँ, मैक्स ब्रायंट भी अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं, फास्ट खेल रहे हैं, तो इनको भी आप वाइस कैप्टन चूज कर सकते हैं। तो ये रही ड्रीम इलेवन टीम दोस्तों, यहाँ पे आप प्रीव्यू ले सकते हो। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ जरूर लाइक करिएगा, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब किए बिना मत जाना, और रिपोर्ट चाहिए तो कांटेक्ट करना 7428525767 पे दोस्तों। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, और ज़रूर वीडियो को पूरा देखिएगा, तो ज़रूर लाइक करिएगा। कोहिनूर प्रेडिक्शन मेरा टेलीग्राम लिंक है। मिलते हैं अगले वीडियो में। टाटा बाय बाय, लव यू ऑल।